Hello students, welcome back to Easy Biology Tutorials. Today we are going to start with a new chapter, and this new chapter is Molecular Basis of Inheritance. In this chapter of Molecular Basis of Inheritance, we are going to read about the DNA. DNA is the molecule that is inherited. So we can say that the DNA is the molecular basis of inheritance. Let us start with the new chapter. So students, we are going to start with the introduction to the nucleic acids. Nucleic acids, that is the DNA and the RNA, are the building blocks of the genetic material. हमारा जो genetic material है वो DNA and RNA है. जो chromosomes है हमारे वो DNA and histone के बने होते हैं. Histone are the proteins that help to bind the DNA to their position. So nucleic acids are the building blocks of genetic material. DNA is the genetic material in most of the organisms, and RNA is the genetic material in some of the viruses. And in the organisms, who is the main basic genetic material is the DNA. RNA functions as the messengers. ठीक है, वैसे तो viruses के अंदर RNA genetic material का भी काम करता है, लेकिन मेजरली जिन ऑर्गेनिजम्स में डीएनए इज द मेन जेनेटिक मटेरियल, उन ऑर्गेनिजम्स में जो आरएनए है वो किस किस चीज का काम करता है? मैसेंजर्स का काम करता है. सो द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए, दैट पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स आर द पॉलीमर्स ऑफ द न्यूक्लियोटाइड्स. बेसिकली जो डीएनए है वो पॉली न्यूक्लियोटाइड्स हैं. न्यूक्लियोटाइड्स होते क्या है? लेट अस सी. जो डीएनए एंड आरएनए है बेसिकली वो पॉली न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं. मींस दे आर मेड अप ऑफ मेनी. पॉली मींस मेनी, न्यूक्लियोटाइड मतलब न्यूक्लियोटाइड चेन्स. सो डीएनए एंड आरएनए आर पॉली न्यूक्लियोटाइड्स. एंड व्हाट आर पॉली न्यूक्लियोटाइड्स? लेट अस सी. पॉली न्यूक्लियोटाइड्स आर पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. And they has the three components. A nucleotide is having a three component. That is, first of all, we are having a nitrogenous base, a pentose sugar, and a phosphate group. Students, अगर न्यूक्लियोटाइड के अंदर फॉस्फेट नहीं होगा तो उसको बोला जाएगा न्यूक्लियोसाइड. तो पॉली न्यूक्लियोटाइड आर द पॉलीमर्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड. एंड डीएनए एंड आर एन ए आर पॉली न्यूक्लियोटाइड. And a nucleotide is having three components. The first one is the nitrogenous base. The second one is the pentose sugar, and third one is a phosphate group. तो यहाँ पे structure के अंदर भी आप देख सकते हो. This one is the phosphate group. This one is the nitrogenous base, and this one is the pentose sugar. आप structure से देख सकते हो. This is a pentagon. Thus, it is a pentose sugar, and it is a nucleotide. एंड जो डीएनए एंड आरएनए होते हैं वो क्या होते हैं? दे आर बेसिकली द पॉली न्यूक्लियोटाइड्स. मींस मेड अप ऑफ मेनी मेनी न्यूक्लियोटाइड्स. सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमने क्या पढ़ा? अभी तक हमने ये पढ़ा है दैट द पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन जो है, न्यूक्लियोटाइड, बेसिकली न्यूक्लियोटाइड कंसिस्ट ऑफ द थ्री थिंग्स, द नाइट्रोजिनस बेसिस, द शुगर एंड फॉस्फेट. ठीक है, तो नाइट्रोजिनस बेसिस की बात करते हैं.
The nitrogenous bases are of two types. The two types of nitrogenous bases are the purines and the pyrimidines. ठीक है, जो हमारा जेनेटिक मटेरियल है हम उसके स्ट्रक्चर को रीड कर रहे हैं. हमने न्यू चैप्टर शुरू किया है, दैट इज द मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस. उसके अंदर हमने क्या पढ़ा है, न्यूक्लियोटाइड के बारे में पढ़ा है. बिकॉज डीएनए एंड आरएनए दोनों जो हमारे जेनेटिक मटेरियल हैं, दे आर द पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स. तो सबसे पहले हम न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे. न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर में हमने पढ़ा देयर आर बेसिकली द थ्री पार्ट्स. The first part is the nitrogenous bases, the next part is the sugar, and the third part is the phosphate group. The nitrogenous bases are of two types, that is the adenine, that is the purine and the pyrimidine. Jo A and G hai, adenine and guanine, they are the purines. And jo pyrimidines hai, they are of three types, the cytosine, thymine and uracil. Students, आपको इसका स्ट्रक्चर जो है एक बार देख लेना होगा. एडेनाइन इज कंसिस्टिंग, देखो बेसिकली जो प्यूरिन्स हैं दे आर कंसिस्टिंग ऑफ द टू रिंग्स, एंड जो पिरामिडिन्स हैं दे आर कंसिस्टिंग ऑफ द सिंगल रिंग्स. आपको एमसीक्यूज में क्वेश्चन पूछा जा सकता है दैट विच ऑफ द फॉलोइंग इज प्यूरिन और पिरामिडिन. सो ये चीज आपको थोड़ा सा स्ट्रक्चर भी ध्यान में रख लेना होगा, देख लेना होगा, सो दैट अगर कोई क्वेश्चन आ रहा है यू आर नॉट एबल टू लूज योर मार्क्स. तो थायमिन, थायमिन मींस 5-methyl uracil. जो थायमिन है ना बेसिकली वो 5 उसके फिफ्थ पोजीशन पे क्या है, मिथाइल ग्रुप है. ये देखो CH3 मिथाइल ग्रुप इज एडेड. थायमिन डीएनए के अंदर प्रेजेंट होते हैं एंड यूरेसिल आरएनए के अंदर प्रेजेंट होता है. एंड डीएनए इज मोर एप्रोप्रिएट जेनेटिक मटेरियल ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ थायमिन. डीएनए जो है डबल स्टैंडर्ड है और आरएनए हमेशा सिंगल स्टैंडर्ड रहता है. और एक तो थायमिन की प्रेजेंस की वजह से, दूसरा सिंगल स्टैंडर्ड डबल स्टैंडर्ड होने की वजह से जो डीएनए है दैट इज मोर स्टेबल देन द आरएनए. That is more better suited genetic material in comparison to the RNA. Yes. So now let us go to the next slide and see what is there. DNA, the structure of polynucleotide chain. A nitrogenous base is linked to pentose sugar through N glycosidic linkage to form a nucleoside. जो nitrogenous base है वो sugar के साथ linked है N glycosidic linkage से. ये देखो ये हमारी शुगर है एंड ये हमारा नाइट्रोजिनस बेस. ये नाइट्रोजिनस बेस स्टूडेंट्स कोई भी हो सकता है, प्यूरिन एज वेल एज द पिरामिडिन. बस आपको नाम याद रखना है बॉन्ड का कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड की हेल्प से कौन अटैच होता है, पेंटोज के साथ नाइट्रोजिनस बेस है जो वो अटैच्ड होता है. सो नाइट्रोजिनस बेस इज लिंक्ड टू पेंटोज शुगर थ्रू एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज to form a nucleoside. And pentose sugar plus nitrogenous base, मैंने आपको बोला था न्यूक्लियोटाइड है जो दैट इज पी प्लस एन बी प्लस पेंटोज शुगर. एंड जो न्यूक्लियोसाइड है स्टूडेंट्स दैट इज पेंटोज प्लस NB. मतलब यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हम लिख सकते हैं न्यूक्लियोटाइड इज इक्वल टू न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट. ठीक है, एंड जो फॉस्फेट एंड पेंटोज है, जो नाइट्रोजिनस बेस एंड पेंटोज है वो कैसे अटैच होते हैं, दे आर अटैच विद द हेल्प ऑफ द ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड.
देखो यहाँ पे हम देख सकते हैं न्यूक्लियोसाइड्स इन आरएनए, पेंटोज शुगर किसी भी नाइट्रोजिनस बेस के साथ अटैच हो जाएगी तो उसका नाम क्या हो जाएगा, साइन लग जाएगा पीछे, एडिनोसाइन, ग्वानोसाइन, साइटिडिन, प्यूरिडिन, डीऑक्सी एडिनोसाइन, डीऑक्सी ग्वानोसाइन, डीऑक्सी साइटिडिन एंड डीऑक्सी थायमीडिन। बिकॉज हमें पता है आरएनए के अंदर यूरैसिल की जगह क्या होता है, थायमिन प्रेजेंट होता है, दैट्स व्हाई इन द प्लेस ऑफ यूरिडिन थायमिन इज प्रेजेंट। यहाँ इन द डायग्राम यू कैन सी दिस इज द पेंटोज शुगर, दिस इज द नाइट्रोजिनस बेस दैट इज एडेनिन, दिस इज द पेंटोज शुगर एंड दिस इज द नाइट्रोजिनस बेस दैट इज गुआनिन, this is the pentose sugar and this is the nitrogenous base that is cytosine and this is the nitrogenous base, this one is uracil or thymidine that is another nitrogenous base. Uracil is present in the case of RNA whereas thymine is present in the case of DNA. Now, next is the structure of polynucleotide chain. Nucleotide chain के अंदर students क्या होता है, nitrogenous base होती है, sugar होता है, phosphate group होता है. ये क्या बना लेता है, nucleotide, and nucleotide को हम DNA के nucleotide को deoxyribonucleotide भी बोलते हैं. न्यूक्लियोटाइड के साथ एक और न्यूक्लियोटाइड अटैच्ड हो जाता है तो उसको हम क्या बोल देते हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड, मतलब एक और न्यूक्लियोटाइड अटैच हो जाता है, फिर फर्दर एक और न्यूक्लियोटाइड अटैच हो जाता है, फिर एक और न्यूक्लियोटाइड अटैच हो जाता है. इन दिस वे मेनी न्यूक्लियोटाइड्स गेट अटैच्ड टू ईच अदर एंड इन दिस वे अ पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन इज फॉर्म्ड. स्टूडेंट्स अब हम स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए देखेंगे, स्ट्रक्चर ऑफ द पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन इन द डीएनए. यहाँ पे हमारे पास सभी बॉन्ड्स के नाम आएंगे, बॉन्ड्स के नाम यहाँ पे डिफरेंट कलर में इसीलिए दिखाए गए हैं बिकॉज ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. इन आरएनए ईच न्यूक्लियोटाइड हैज एन एडिशनल ओएच ग्रुप एट सेकेंड पोजिशन ऑफ राइबोज. आरएनए के अंदर न्यूक्लियोटाइड हैज एन एडिशनल ओएच ग्रुप एट सेकेंड पोजीशन ऑफ राइबोज. आरएनए के अंदर राइबोज के अंदर सेकेंड शुगर पे ओएच प्रेजेंट है, ठीक है. तो दो न्यूक्लियोटाइड वो कैसे लिंक्ड होते हैं, 3-5 फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के साथ. देखो यहाँ पे फॉस्फेट ऑफ फिफ्थ एंड थर्ड कार्बन रिस्पेक्टिवली. यहाँ पे क्या कौन सी पोजीशन पे अटैच है, फॉस्फेट फिफ्थ पे, यहाँ पे कौन सी पोजीशन पे ऐड है, दैट इज थर्ड पे. सो टू न्यूक्लियोटाइड्स आर लिंक्ड थ्रू ईच अदर थ्रू 3-5 फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड. डाई मतलब दो, फर्स्ट वन इज द फर्स्ट फॉस्फेट इज अटैच टू द शुगर एट द थर्ड पोजिशन, then the phosphate is attached to the second sugar at fifth position. इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, 3-5. यहाँ पे इसकी third position है और यहाँ पे इसकी क्या position है, fifth position है. To form a dinucleotide. When more nucleotides are linked, it forms a polynucleotide. Students हमने यहाँ पे अब तक
अब तक तीन दो बॉन्ड्स के नाम पढ़ लिए हैं. द फर्स्ट वन इज द ग्लाइकोसिडिक, एंड नेक्स्ट वन इज द फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड. तो ये दोनों जो है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड इज द बॉन्ड इन विच अ न्यूक्लियोसाइड फॉर्मेशन फॉर्म्स. फॉस्फेट कैसे अटैच्ड होता है? पेंटोज शुगर के साथ या न्यूक्लियोसाइड के साथ. दैट इज अटैच्ड विद द बॉन्ड दैट इज फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड, 3 to 5 prime की तरफ जो जाता है. Friedrich Miescher in 1839 identified DNA and named it nuclein. Nuclein नाम दे दिया था Friedrich Miescher ने. उसने DNA को identify किया और उसको नाम क्या दिया? Nuclein. James, क्योंकि nucleus के अंदर DNA present है, इसीलिए उसने क्या किया? Nuclein नाम उसको दिया. James Watson and Francis Crick proposed the double helix model of the DNA. Friedrich Miescher ने क्या किया था? न्यूक्लियन नाम दिया था. उसके बाद डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वॉटसन एंड क्रिक ने. वॉटसन एंड क्रिक ने क्या बताया था कि जो डीएनए है दैट इज प्रेजेंट इन द डबल हेलिकल फॉर्म इनसाइड द न्यूक्लियस. ये क्या है? हमेशा डबल होता है एंड हेलिकल फॉर्म में प्रेजेंट होता है. थर्ड क्या है? इट वॉज बेस्ड ऑन एक्सरे डिफ्रैक्शन डाटा produced by Morris Wilkins and Rosalind Franklin. जो एक्सरे डिफ्रैक्शन थी डीएनए की वो किसने की थी? Rosalind Franklin and Wilkins ने. तो यहाँ पे हमारे पास बेसिकली थ्री पार्ट्स प्रेजेंट है दैट आर इम्पोर्टेंट माइलस्टोन इन द डिस्कवरी ऑफ द डीएनए. फर्स्ट ऑफ ऑल तो साइंटिस्ट ने क्या किया? साइंटिस्ट ने नाम दिया न्यूक्लियन. न्यूक्लियन नाम दिया डीएनए को, मतलब कि जो डीएनए था दैट इज द जेनेटिक मटेरियल बेसिकली, इट इज प्रेजेंट इन द न्यूक्लियस, दैट्स व्हाई इसको क्या नाम दिया है? न्यूक्लियन. तो उसके बाद फ्रांसिस एंड क्रिक ने उसका स्ट्रक्चर रीड किया. उन्होंने देखा कि स्ट्रक्चर के अंदर जो डीएनए है बेसिकली डीएनए इज डबल हेलिकल. तो डबल हेलिकल मॉडल जो है वो उन्होंने प्रपोज किया. और उसके बाद उन्होंने जो डबल हेलिकल मॉडल प्रपोज किया किसी बेसिस पे किया होगा, उनको कैसे पता चला कि डीएनए है जो वो डबल हेलिकल फॉर्म में प्रेजेंट होता है? दैट बेस वाज प्रोवाइडेड बाय रोजेलिन फ्रैंकलिन एंड मॉरिस विल्किंस. ओके, तो द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए. डीएनए इज मेड अप ऑफ टू पॉली न्यूक्लियोटाइड चेन्स कॉइल्ड इन अ राइट हैंडेड फैशन. द पिच ऑफ द हेलिक्स इज 3.4. पिच ऑफ द हेलिक्स का मतलब एक हेलिक्स दूसरे हेलिक्स से कितने डिस्टेंस पे है? 3.4 नैनोमीटर. नंबर ऑफ बेस पेयर इन ईच टर्न. एक टर्न के अंदर कितने बेस पेयर्स प्रेजेंट है? बेस पेयर्स का मतलब नाइट्रोजिनस बेसिस. स्टूडेंट्स, नाइट्रोजिनस बेसिस. तो मुझे बताने दो, टू पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स मतलब नाइट्रोजिनस बेसिस प्लस पेंटोज शुगर प्लस
प्लस फॉस्फेट, ठीक है। इट इज कॉइल्ड, कॉइल्ड को मैं मल्टीप्लीकेशन के साइन के साथ इंडिकेट करूंगी। नाइट्रोजिनस बेसिस प्लस पेंटोज प्लस, नाइट्रोजिनस बेसिस प्लस पेंटोज प्लस फॉस्फेट, एंड दीज आर पॉलीन्यूक्लियोटाइड। तो इसको क्या कर दो, इसको भी मल्टीप्लाई कर दो एक्स के साथ, एक्स नंबर ऑफ चेन्स है, इसको भी मल्टीप्लाई कर दो एक्स के साथ बिकॉज एक्स नंबर ऑफ चेन्स है। तो ये दोनों चेन्स जो हैं एक दूसरे के साथ डबल हेलिकल स्ट्रक्चर में कॉइल्ड होती हैं, दे आर इन द राइट हैंडेड फैशन। जो इनकी कॉइलिंग है दैट इज प्रेजेंट इन द राइट हैंडेड फैशन। अब इसकी जो पिच है दैट इज एक हेलिक्स से लेके दूसरे हेलिक्स का जो डिस्टेंस है दैट इज 3.4, एंड एक टर्न के अंदर कितने बेस पेयर्स आते हैं 10। यू कैन सी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। यहाँ पे हमारा बेस पेयर शुरू हो रहा है, यहाँ पे हमारा बेस पेयर क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है, एंड इन दिस वी कैन सी दैट देयर आर 10 बेस पेयर। तो एडजेसेंट बेस पेयर को क्या करते हैं, उसका डिस्टेंस कैसे निकाल सकते हैं, डिवाइडेड बाय 10, क्योंकि जितना पिच की जितना हेलिक्स की पिच है उसके उससे उसको 10 के साथ डिवाइड कर दो तो हमारे पास डिस्टेंस बिटवीन द बेस पेयर्स आ जाएगा। नेक्स्ट इज बेसिस, नेक्स्ट इज दैट बैकबोन ऑफ डीएनए इज फॉर्म्ड ऑफ शुगर एंड फॉस्फेट्स। शुगर एंड फॉस्फेट क्या कर रहे हैं, बैकबोन बना रहे हैं, मतलब ये हेलिकल स्ट्रक्चर बना रहे हैं, और इन बिटवीन का जो स्ट्रक्चर है वो बेस पेयर्स बना रहे हैं। बैकबोन मतलब ये चीज बैकबोन, ये दिस इज द बैकबोन, ये किसकी बनी है, दैट इज मेड अप ऑफ पेंटोज शुगर एंड फॉस्फेट ग्रुप, एंड नाइट्रोजिनस बेसिस आर प्रेजेंट इन साइड इन बिटवीन। So students, this is the thing. The bases projects inside. The two chains have anti-parallel polarity. That is, one chain has polarity 5 prime to 3 prime and other chain has polarity 3 prime to 5 prime. इसका क्या मतलब हुआ कि दोनों क्या होते हैं, opposite direction में present होते हैं एक दूसरे के। This is meant by that. मतलब देखो, जो A base pair है, that is going to suppose करो, polarity का मतलब क्या है? मेरे पास एक nucleotide का structure है, that is A G G T C. तो इसका opposite क्या होगा? Adenine pairs always with thymine, guanine pairs with cytosine. A and G. This is the opposite polarity. इसका मतलब क्या होता है? Anti-parallel polarity. कि एक दूसरे के क्या है? Opposite है, anti-parallel है, present है. The bases and the two strands are paired through hydrogen bonds forming the base pairs. There are hydrogen bonds that are present in between the two strands and they are forming the base pairs. The A is bonding with thymine and it is having the two hydrogen bonds. Students, आपको ये चीज याद रखनी है, दो base pairs के अंदर हमेशा hydrogen bonds present होते हैं, and जो बेस पेयर एडेनिन हमेशा किसके साथ पेयर अप करते हैं, थायमिन के साथ। जो यूरेसिल है तो थायमिन आरएनए में, ओके, आरएनए इज ऑलवेज सिंगल स्ट्रैंडेड, सो नो पेयरिंग इज प्रेजेंट बेसिकली।
चलो आरएनए में बस थायमिन की जगह यूरैसिल प्रेजेंट होता है। एडेनिन एंड थायमिन के अंदर क्या होते हैं, डबल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, टू हाइड्रोजन बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं। एंड साइटोसिन एंड गुआनिन के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं। बेसिकली दे आर हैविंग ट्रिपल बॉन्डिंग। तो स्टूडेंट्स ये देखो, यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर में दिख रहा होगा, दीज आर द बेस पेयर्स, दीज आर द बेस पेयर्स एंड दे आर हैविंग पेयरिंग विद ईच अदर इन दिस वे। एडेनिन इज पेयरिंग विद द थायमिन इन एवरी वे। एडेनिन जो है वो थायमिन के साथ ही पेयर अप करेगा एंड साइटोसिन है वो गुआनिन के साथ ही पेयर अप करेगा। एडेनिन हैज टू पेयर अप विद द हेल्प ऑफ डबल बॉन्ड एंड गुआनिन हैज टू पेयर अप विद द हेल्प ऑफ ट्रिपल बॉन्ड। किस टाइप के बॉन्ड्स होते हैं दोनों में, हाइड्रोजन बॉन्ड्स होती हैं। प्यूरिन हमेशा क्या करता है, पिरामिडिन के साथ करता है, क्योंकि हमें पता है प्यूरिन के पास क्या होती है, डबल रिंग्स होती हैं। एडेनिन एंड गुआनिन आर द टाइप्स ऑफ प्यूरिन। प्यूरिन इज ऑलवेज बाइंड विद पिरामिडिन एंड पिरामिडिन ऑब्वियसली, अगर प्यूरिन पिरामिडिन के साथ, तो पिरामिडिन तो प्यूरिन के साथ ही करेगा बाइंड। देर इज नो बाइंडिंग, देर इज नो बाउंडिंग ऑफ प्यूरिन प्यूरिन एंड पिरामिडिन पिरामिडिन। थस दिस इज द बेसिक थिंग्स अबाउट द डीएनए, अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए। अब देखो यहाँ पे प्यूरिन कम्स ऑपोजिट टू पिरामिडिन, दिस जनरेट्स यूनिफॉर्म डिस्टेंस बिटवीन द टू स्ट्रैंड्स। इसी की वजह से जो यूनिफॉर्मिटी है डिस्टेंस में, स्ट्रक्चर में, हर चीज को लेके, दैट इज ड्यू टू द दिस थिंग ओनली। एक तो आपको क्या याद करना है, द बेस इज इन द टू स्ट्रैंड्स आर पेयर थ्रू द हाइड्रोजन बॉन्ड्स। आपको क्वेश्चन आ सकता है कि डीएनए के अंदर किस टाइप के बॉन्ड्स प्रेजेंट है, कार्बन बॉन्ड, ऑक्सीजन बॉन्ड, नाइट्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बॉन्ड। ठीक है, द आंसर इज हाइड्रोजन बॉन्ड्स फॉर्मिंग द बेस पेयर्स। जो नाइट्रोजिनस बेसिस है दे ऑलवेज पेयर अप, thus they are known as the base pairs। जो प्यूरिन है वो किसके साथ करता है, आपको क्वेश्चन आ सकता है, प्यूरिन कैन बाइंड विद ए और जी, रॉन्ग, क्योंकि ए और जी तो पहले ही प्यूरिन है। इट ऑलवेज बाइंड विद पिरामिडिन। जो ए है, एडेनिन है, एडेनिन कभी भी गुआनिन के साथ पेयरिंग नहीं करेगा या साइटोसिन के साथ भी पेयरिंग नहीं कर सकता। ठीक है, एडेनिन ऑलवेज बाइंड विद थायमिन एंड साइटोसिन ऑलवेज बाइंड विद गुआनिन। इसका क्या मतलब हुआ, प्यूरिन कम ऑपोजिट टू पिरामिडिन एंड पिरामिडिन कम्स ऑपोजिट टू प्यूरिन। There is no bonding between purine, purine and pyrimidine, pyrimidine. और उसमें भी स्पेसिफिक रूल क्या है कि एडेनिन हमेशा बाउंड करेगा थायमिन के साथ एंड गुआनिन हमेशा किसके साथ बाउंड करेगा, साइटोसिन के साथ। This generates uniform distance between the two strands. Why is this rule? ऐसा रूल क्यों है कि प्यूरिन पिरामिडिन के साथ एंड पिरामिडिन प्यूरिन के साथ, ताकि जो डिस्टेंस के अंदर, स्ट्रक्चर के अंदर, हर चीज में यूनिफॉर्मिटी जो है मेंटेन हुई रखे। इस चीज की यूनिफॉर्मिटी को मेंटेन करने के लिए बेसिकली क्या होता है, प्यूरिन जो है वो पिरामिडिन के साथ, मतलब एडेनिन गुआनिन एंड साइटोसिन, सॉरी एडेनिन थायमिन एंड साइटोसिन गुआनिन के साथ प्रेजेंट होता है। ओके स्टूडेंट्स, सो दैट वॉज ऑल अबाउट टुडेज क्लास। आज हमने क्या किया, स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए को समझा, उसके बारे में ब्रीफ देखा, उसके बारे में बेसिक कंसेप्ट देखे हैं एंड टाइप्स ऑफ ग्लाइकोसाइड, टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स दैट आर प्रेजेंट इन द डीएनए, एंड हमने न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर को पढ़ा है, न्यूक्लियोसाइड के स्ट्रक्चर को पढ़ा है, पॉली न्यूक्लियोटाइड के चेन्स के बारे में पढ़ा है, एंटी पोलैरिटी, एंटी पैरेलल पोलैरिटी की जो प्रॉपर्टी है उसके बारे में पढ़ा है। सो आई होप यू गॉट इट। थैंक्स फॉर टुडे एंड हैव अ नाइस डे। थैंक यू।